एंजॉय कीजिए। ओ धाउड़ी बता चूरी ना छोड़े के पल जाइते। अच्छा नाटी इस टाइम नाटी लगी थी, उसके लीडर कौन थे भाई? विशाल जी आइए, नाटी में आइएगा। जब तक आप हमारा सपोर्ट नहीं करेंगे हम मजा हमें भी नहीं आता भैया। जब नाचेंगे तो तब हमें मजा आता है, ठीक है? चलो बली फैक्शन का एक ऐसी चीज होनी चाहिए कि हम भी गा के जाए, आप भी नाच के जाए, कुछ मजा है ना? वो थाउड़ी बोता चूरी ना छोड़े तेरी आदि ना पीड़ा वो सागर, तेरी आदि ना। सुने ना आप लोगों ने ये गीत सुना है? देखिए मैं आपको बता दूं, मैं वही गीत गाता हूँ जो मैंने कैसे गाया, लिखे हैं।